मिस्टर राशि मैम प्लीज पिकअप द कॉल। राशि मैम, आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज अपना फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। मिस्टर राशि मैम प्लीज पिकअप द कॉल। राशि जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज अपना फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। मिस्टर राशि जी प्लीज पिकअप द कॉल।